this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation. 74 million. Chose Joe Biden as the next president of the United States of America. She has risen! Celebrating our brand new president, Joe Biden, and the first female and African American Vice President Kamala Harris. You can see everybody is here because we are so overwhelmed. We could not be happier to have Kamala Harris as our vice president-elect and Biden as president-elect. It's been the most polarized time in American history. Just celebration and happiness today. नमस्कार, आप देख रहे हैं आज तक। आपके साथ मैं हूं अंजना ओम कश्यप। व्हाइट हाउस का नया बिग बॉस कौन, इसका फैसला हो गया है। डोनाल्ड ट्रंप को कांटे के मुकाबले में हराकर जो बाइडेन बन गए हैं अमेरिका के 46वें राष्ट्रपति। वैसे तो प्रचार से लेकर अंतिम निर्णय आने तक जो जो हुआ उसे अमेरिकी इतिहास में हमेशा याद रखा जाएगा, लेकिन जिस तरह पूरा चुनाव पहले ही दिन से भारतीयता के रंग में रंगा रहा वो अद्भुत था। अब जब बाइडेन राष्ट्रपति और कमला हैरिस उपराष्ट्रपति बन गई हैं, तो भारत के सामने ये प्रश्न उठता है कि व्हाइट हाउस में कौन है, भारत का दोस्त या सिर्फ सुपर पावर का कूटनीतिक चीफ। बाइडेन के आने से भारत अमेरिकी रिश्तों में क्या बदलेगा। We were getting ready to win this election. We believe we're on track to win this election. We will win this. We're feeling good about where we are. We were getting ready for a big celebration. Keep the faith, guys. We're going to win this. We were winning everything. सुलगती कैंपेनिंग, बारूदी प्रचार और आखिरी वोट तक चली रोमांचक लड़ाई। अमेरिकी चुनाव इस बार किसी हॉलीवुड फिल्म की तरह लड़े गए। आखिरी सांस तक न जो बाइडेन हारने को तैयार थे, न ट्रंप हार मानने को राजी। लेकिन नतीजे आए तो तय हो गया कि अब बाइडेन ही हैं अमेरिका के 46वें राष्ट्रपति। Well, I must admit it surprised me. Tonight, we're seeing all over this nation, all cities and all parts of the country. Indeed, across the world, an outpouring of joy, of hope, renewed faith in tomorrow, bring a better day. And I'm humbled by the trust and confidence you placed in me. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify, who doesn't see red states and blue states, only sees the United States. एक दौर था जब मोदी प्रधानमंत्री बने थे और तब बाइडेन उपराष्ट्रपति बने थे। एक ये दौर है जब मोदी अब भी प्रधानमंत्री हैं और जो बाइडेन राष्ट्रपति बन चुके हैं। पद बदले हैं, क्या प्राथमिकताएं भी बदलेंगी? So, Mr. Prime Minister, welcome again, and the floor is yours. बाइडेन मोदी रिश्तों की गर्मजोशी दिखाती ये तस्वीर पुरानी है। तब जब व्हाइट हाउस में प्रधानमंत्री मोदी के पुराने दोस्त बराक हुआ करते थे। मैं राष्ट्रपति और मेरे परम मित्र ओबामा का बहुत बहुत आभारी हूँ। उसके बाद की भारत अमेरिका रिश्तों की तस्वीरों में दुनिया ने प्रधानमंत्री मोदी और ट्रंप की दोस्ताना केमिस्ट्री के कई रंग भी देखे। America loves India. America respects India. लेकिन अब जब लगता है कि अमेरिका की राजनीतिक पिक्चर बदल चुकी है,
तब सवाल ये कि 2014 में जिस रिश्ते ने जन्म लेना शुरू किया था, 2020 में वो कहां तक पहुंचेगा? तब जो गर्मजोशी की झलक दिखी थी, क्या अब वो भारत अमेरिकी रिश्तों का नया इतिहास रचेगी? Years ago, I was leading the efforts to approve the historic civil nuclear deal with India. I said if the United States and India became closer friends and partners, then the world will be a safer place. ये तो माना जा रहा है कि व्हाइट हाउस में बाइडेन की मौजूदगी का असर भारत अमेरिकी रिश्तों पर ज्यादा नहीं पड़ेगा। कूटनीतिक या व्यावसायिक रिश्तों में कोई बदलाव थोड़ा बहुत भले देखने को मिले, लेकिन जहां बात वैश्विक हितों की आएगी वहां बहुत असर नहीं पड़ेगा, क्योंकि भारत की भूमिका और अमेरिकी भारतीयों का महत्व खुद अमेरिका के लिए बहुत मायने रखेगा। India is pretty comfortable in having positive, cordial and cooperative relationship with both a democratic administration and a republican administration. In fact, before Donald Trump became the president of the United States, Indian governments, both the UPA government and the NDA government, they had very positive relationship with the Obama administration. हाँ, ये जरूर है कि पाकिस्तान को लेकर बाइडेन की पॉलिसी क्या रहेगी, ये भारत के लिए जरूरी होगा। चीन को लेकर बाइडेन के इरादे क्या रहेंगे, इसका भी असर भारत अमेरिकी रिश्तों में अहम भूमिका निभाएगा। We're going after China in the wrong way. China is stealing intellectual property. What is the appropriate behavior that they have to engage in international trade with us? And they have to play by the international rules. ये जो नए अमेरिका की तस्वीर है, उसने अमेरिका की राजनीति में भारतीयता के वर्चस्व का डंका बजा दिया है। भारतीय मूल की कमला हैरिस उपराष्ट्रपति बन गई हैं, जो भारत अमेरिका के लिए ऐतिहासिक है। वहीं बाइडेन प्रशासन में भी भारतवंशियों की धूम है। First woman from South Asian descent, the first daughter of an immigrant ever elected in this country. Don't tell me it's not possible in the United States. It's long overdue. And we're reminded tonight of those who fought so hard for so many years to make this happen with the confidence of the whole people. To win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. कुछ नीतियाँ रिश्तों के बदलने पर बदलती हैं, कुछ नीतियाँ किसी के बदलने से भी नहीं बदलती। भारत अमेरिका नीतियों के रास्ते पर काफी आगे निकल चुके हैं। ये ऐसा चुनाव था जिसमें बात तो अमेरिका और अमेरिकी फर्स्ट की थी, लेकिन सबसे ज्यादा चर्चित भारतीय रहे। ट्रंप और बाइडेन दोनों के प्रचार में यह जताने की होड़ रही कि कौन भारतीयों का ज्यादा बड़ा शुभचिंतक है, लेकिन दिलचस्प बात यह भी है कि दोनों ने ही भारतीयों को लुभाने के लिए एक दूसरे पर यह आरोप प्रत्यारोप भी खूब किया कि किसने भारत के हितों को ज्यादा नुकसान पहुंचाया। बाइडेन के लिए जब व्हाइट हाउस सजने जा रहा है तो अब उन वादों की परीक्षा का समय भी शुरू हो जाएगा जो चुनाव प्रचार में किए गए। Standing with India and confronting the threats it faces in its own region and along its borders. Expanding greater two-way trades that opens markets and grows the middle class in both our countries. Taking on big global challenges together like climate change and global health security. And strengthening our democracies where diversity is our mutual strength. And where we have an honest conversation about all issues as close friends do. आप इसे एक बात को चुनावी वादा मान सकते हैं, लेकिन बाइडेन के साथ जिस तरह अमेरिका में भारत वंशियों की धाक बढ़ने जा रही है, उसका असर भारत के साथ नीतियों में जरूर झलकेगा। Thank you very much. वैसे भी उपराष्ट्रपति रहते बाइडेन जब भारत आए थे, तब उन्होंने भारत के साथ पीढ़ियों का रिश्ता जोड़ा था। There was a captain, who was my great, great, great... grandfather named George Biden, who was a captain in the East Indian Trading Company.
And when he retired, he settled and married an Indian woman and settled in Mumbai. रिश्तों का कोई बंधन शायद अब भी बाइडेन की यादों में रहता होगा, तभी उन्होंने उपराष्ट्रपति पद के लिए अमेरिकी भारत वंशों के सामने कमला हैरिस का विकल्प रख दिया था। Your next Vice President of the United States, Kamala Harris. वैसे ये ट्रंप की भारत प्रेम चाल की राजनीतिक कार्ड थी, लेकिन भारत के मन में एक विश्वास जताने का तरीका था। And that's my mother, Shyamala Gopalan Harris. She came here from India at age 19 to pursue her dream of curing cancer. At the University of California, Berkeley, she met my father, Donald Harris, who had come from Jamaica to study economics. They fell in love. Our dear friend will be the first Indian American vice president in the history of the United States of America, Kamala Harris. We all know she's smart, she's tested, she's prepared. Another thing that makes Kamala so inspiring is her mother's immigrant story to America that started in India. Trump और बाइडेन की लड़ाई बहुत कठोर और कुछ-कुछ नीरस थी, लेकिन जैसे ही उसमें कमला हैरिस का नाम जुड़ा, ये दिलचस्प होती चली गई। इसका असर अमेरिका से लेकर भारत तक दिखाई दिया। आमतौर पर भारत की मोदी सरकार की कई नीतियों के खिलाफ रहने वाली कमला हैरिस का नाम जब से उपराष्ट्रपति की दौड़ में आया, तब से चेन्नई में उनके पुरखों के गांव में खुशियों की लहर। परिवार के सदस्य भावुक हैं। So it's there. There's a great expectation of this team. इस बात पर अक्सर चर्चा होती है कि कमला हैरिस को तो भारत याद करता है, लेकिन क्या कभी कमला हैरिस ने भी भारत को याद किया है? अगस्त 2020 में डेमोक्रेटिक पार्टी के नेशनल कन्वेंशन में कमला ने जो कहा वो उनके दिल की बात थी। My mother instilled in my sister Maya and me the values that would chart the course of our lives. She raised us to be proud, strong black women. And she raised us to know and be proud of our Indian heritage. She taught us to put family first, the family you're born into and the family you choose. यहां कमला हैरिस ने जो चिट्ठी शब्द इस्तेमाल किया, ये दक्षिण भारत में आंटी की जगह पर इस्तेमाल किया जाता है, यानी उन्हें माँ भी याद रही और माँ के संबंधी भी। न्यूयॉर्क टाइम्स ने हाउ कमला हैरिस फैमिली इन इंडिया हेल्प शेप हर वैल्यूज लेख में लिखा था कि जब वो 2010 में चुनावों का सामना कर रही थी, तब उन्होंने चेन्नई में अपनी एक आंटी को समुद्र तट के मंदिर में नारियल फोड़ने को कहा था। इस आर्टिकल में कहा गया था कि तब उन्होंने भारत से जुड़ी अपनी कई यादों को शेयर किया था। भारतीय जड़ों से जुड़ी वो पहली शख्सियत होंगी जो अमेरिका में इतने बड़े पद पर आसीन होंगी, और अमेरिका की पहली ऐसी महिला जो उपराष्ट्रपति बनेगी। कमला हैरिस के पिता जमैका मूल के थे, लेकिन जिस तरह उन्होंने अपने नाम के साथ भारतीयता को रखा, उससे ये माना जा सकता है कि जब बात दोनों देशों के रिश्ते की आएगी, तब मिट्टी का ये कनेक्शन बीच में जरूर रहेगा। उनकी बहन का नाम भी माया है। कमला हैरिस बाइडेन के लिए ट्रंप का इक्का साबित हुई, या कहा जा सकता है कि इसने भारतीय मूल के अमेरिकियों को उनके पक्ष में करने का काम किया। बाइडेन ने अपने चुनावी घोषणा पत्र में भी भारत को सबसे बड़ा लोकतांत्रिक और सामरिक सहयोगी देश बताते हुए रिश्ते मजबूत करने का संकल्प लिया। नतीजा यह हुआ कि स्विंग वोटर्स को भी सोचने का विकल्प मिल गया। America loves India. America respects India. And America will always be faithful and loyal friends to the Indian people.
we have come to know the splendor of the 4 million Indian Americans. They are truly spectacular people. Thank you all for the contributions you've made to my beloved country. फोर मोर ईयर्स, ये ट्रंप के चुनावी कैंपेन का नारा था और इसमें उन्होंने अमेरिकी भारतीय वोटर्स के मद्देनजर वीडियो जारी करते हुए अपील की। बाइडेन ने तो चुनावी घोषणा पत्र में ही उन्हें अलग से महत्व दिया। इसका असर ये हुआ कि अब तक के रिजल्ट्स के अनुसार बाइडेन के साथ लगभग 1.5 दर्जन भारतवंशियों ने जीत का परचम लहराया। सेंटर फॉर अमेरिकन प्रोग्रेस के रिपोर्ट के अनुसार 20 लाख से ज्यादा भारतीय अमेरिकन ने वोट डाला। इनमें से 5 लाख से ज्यादा वोटर्स तो अकेले फ्लोरिडा, मिशिगन और पेंसिल्वेनिया में ही थे। बाइडेन ने इस समर्थन के एवज में जो वादे किए हैं वो अगर उन्हें पूरा करते हैं तो वो भारत अमेरिकी संबंधों का नया सूरज उगाएंगे। विशेषज्ञों का मानना है कि करीब 50 साल से अमेरिका की राजनीति में दखल रखने वाले बाइडेन के राष्ट्रपति बनने से भारत अमेरिका के रिश्तों पर बिल्कुल भी नकारात्मक असर नहीं पड़ेगा। भारत अमेरिका दोनों की प्रमुख चिंता फिलहाल चीन है। सामरिक और रणनीतिक रूप से दोनों देश एक साथ आगे बढ़ते रहेंगे। व्यापार नीति में बाइडेन प्रवासियों के लिए वीजा पॉलिसी आसान रखने के पक्षधर हैं, जिसका फायदा भारतीयों को भी मिलेगा। ट्रंप ने ये नियम बेहद कड़े कर दिए थे। बाइडेन के ईरान से संबंध बेहतर होते हैं तो भारत के लिए भी लाभदायक होगा। मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो अमेरिका फर्स्ट और अपने आप ही सब कुछ करना चाह रहे थे। मैं मानता हूं कि बाइडेन जी विल गो बैक टू द यूजुअल अमेरिकन बिजनेस ऑफ टेकिंग इट्स एलाइज अलोंग। अब भारत जापान तो बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन अगर यूरोप को साथ लेके जाए तो जो वेस्टर्न अलायंस का टोटल प्रभाव और दुनिया में पड़ता है वो आप देखने को मिलेगा और उससे चीन पे भी जबरदस्त प्रभाव पड़ेगा। बाइडेन की व्हाइट हाउस में दस्तक के साथ भारत अमेरिकी रिश्तों में भी नई गर्माहट आने की उम्मीद की जा सकती है। पुरानी भ्रांतियों के आधार पर इन रिश्तों की समीक्षा करना गलत होगा। नई व्यवस्था है तो कुछ शुरुआतें नई भी होंगी। उपराष्ट्रपति रहते बाइडेन ने भारत अमेरिका के बीच संबंधों का पुल स्थापित करने का जो काम किया था, अब राष्ट्रपति बनने के बाद उनके लिए ये काम और भी आसान होगा। सारे राष्ट्र का जो सवाल है उस सवाल को पार्टी का सवाल बना देना, ये हमें स्वीकार्य नहीं है। और इसलिए भारत अमेरिका के बीच हुई न्यूक्लियर डील एक ऐसा मोड़ था जहां से भारत और अमेरिका के संबंध प्रगाढ़ होते चले गए थे। तब जो बाइडेन ने ही इस डील को करने में सबसे अहम भूमिका निभाई थी। 1998 में जब अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में भारत ने पोखरण में परमाणु परीक्षण किए तब अमेरिका ने भारत पर प्रतिबंध लगा दिए थे। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने संसद में इसको लेकर अपना पक्ष भी रखा था, लेकिन परीक्षण के साथ हमने ये भी ऐलान किया कि हम परमाणु हथियारों का प्रयोग करने में पहल नहीं करेंगे। तब भारत अमेरिका के निशाने पर था और बाइडेन भी इसको लेकर बेहद नाखुश थे, लेकिन बाद में उन्होंने ये बयान दिया। भारत के रुख को लोगों ने गलत समझा। भारत ऐसा देश नहीं है जो परेशानी करेगा। वो लीबिया, नॉर्थ कोरिया या इराक नहीं है। बाइडेन क्लिंटन काल से ही भारत अमेरिकी संबंधों के पक्षधर रहे हैं। अब बतौर राष्ट्रपति वो संबंधों को नई गति दे सकते हैं। सुपर पावर अमेरिका का नया सेनापति कौन होगा, इस पर पूरी दुनिया की नजर थी, लेकिन भारत का पड़ोसी देश पाकिस्तान कुछ ज्यादा ही बेचैन था। पाकिस्तान की दिली चाहत थी कि व्हाइट हाउस में रिपब्लिकन डोनाल्ड ट्रंप की दोबारा वापसी ना हो। अमेरिका में रह रहे पाकिस्तानियों ने इस चुनाव में खुलकर बाइडेन का साथ दिया। सवाल यह है कि बाइडेन से पाकिस्तान को इतना प्रेम क्यों है? क्या है पाकिस्तान का
बाइडेन से कनेक्शन. This election is a choice between a Trump super boom or a Biden depression. Recognize me, it's your favorite president. The Trump supporters were loud, were proud. Mr. Biden. Strong for Biden in this area. जो बाइडेन की जीत से पाकिस्तान में जश्न क्यों? बाइडेन ने ऐलान किया कि पहला काम वो करेगा मुस्लिम बैन खत्म करेगा. हाँ, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर अस. मुस्लिम बैन. दूसरी बात है, उन्होंने कहा है कि इस खत्ते की बात हो रही है. हमारे खत्ते में चार हमसाए हैं, एक हिंदुस्तान है, उसके अलावा चाइना और ईरान है. दोनों से ऑलमोस्ट जंग की हालत ट्रंप ने कर दी थी. ईरान के हवाले से उसने बुनियादी तब्दीली की बात की है बाइडेन ने. डोनाल्ड ट्रंप की हार के लिए पाकिस्तान में दुआ क्यों? पाकिस्तान के लिए तो बाइडेन अच्छा है, लेकिन इमरान खान जो है वो डोनाल्ड ट्रंप को एक गैर मामूली शख्स करार दे रहे हैं. इस तरह उन्होंने खुद कहा कि जिस तरह मैं गैर मामूली जो है वो करते हैं, इसलिए वो उसका उनके लिए दोनों प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के लिए जो बाइडेन बेहतर. डेमोक्रेट बाइडेन के राष्ट्रपति बनने से क्या पाकिस्तान के बुरे दिन खत्म हो जाएंगे? जो अमरीकी इस्टेब्लिशमेंट है, फॉरेन पॉलिसी के डिसीजंस उधर से आते हैं, ना लेफ्ट से आते हैं ना राइट से आते हैं. अल्टीमेटली जो डिसीजन मेकिंग है वो दरमियान से. अल्टीमेटली अमरीका की फॉरेन पॉलिसी सेंटर से बनती है, और सेंटर इस वक्त प्रो इंडिया प्रो पाकिस्तान नहीं है. जो भी आज बाइडेन को पाकिस्तान ने अपने दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान से क्यों था नवाजा? ऑन द यूएस वाइस प्रेसिडेंट इलेक्ट सेनेटर जोसेफ बाइडेन The High Award of Hilal-e Pakistan. अमेरिकी चुनाव में पाकिस्तानी कम्युनिटी ने क्यों खुल कर दिया बाइडेन का साथ? लोग बड़ी खुशी खुशी से लोगों में मिठाइयां बांट रहे हैं. हमने खुद लोगों के सामने मिठाइयां बांटी हैं, बहुत दिल से हम खुश. का सदर बनना एशियन कम्युनिटी के लिए, पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए और दूसरी जो मिनोरिटीज इस मुल्क में रहती हैं उनके लिए बहुत अच्छा साथ. पिछले चार साल में डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान का वो हाल किया है कि इमरान सरकार एक एक डॉलर के लिए मोहताज हो गई है. Our new strategy is to change the approach and how to deal with Pakistan. We can no longer be silent about Pakistan's safe havens for terrorist organizations. आतंकवादियों के लिए स्वर्ग बन चुके पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिका ने जिस तरह से आर्थिक नाकेबंदी की, उसने पाकिस्तान को कंगाल कर दिया है. पाकिस्तान में आर्थिक बदहाली का आलम यह है कि लोग रोटी के लिए रो रहे हैं. तोबा तोबा तोबा, इतना आटा, मैं इतनी महंगाई मैंने अपनी जिंदगी में नहीं देखी, इतनी महंगाई. हुकूमत सोई हुई है, हुकूमत कहाँ है? हुकूमत है ही नहीं है. चार साल से दुश्वारी में जी रहे पाकिस्तान को डेमोक्रेट जो बाइडेन के रूप में रोशनी की नई किरण दिख रही है. पाकिस्तानी मीडिया में चर्चा है कि चुनाव में जिस तरह से बाइडेन ने कश्मीर में धारा 370 बहाल करने की वकालत की, कश्मीरी मुसलमानों की तुलना बांग्लादेश के रोहिंग्या मुसलमानों से की, CAA और NRC पर भारत के रुख से विपरीत बयान दिया, उससे बाइडेन के कार्यकाल में पाकिस्तान के साथ अमेरिका के रिश्ते सुधर सकते हैं. अमेरिकन बहुत थक गए हैं लड़ते लड़ते अफगानिस्तान में, छोड़ के जाना चाहते हैं, लेकिन पाकिस्तान के समर्थन के बिना उन्हें अच्छा समझौता नहीं मिलेगा, और पाकिस्तान उनको थोड़े थोड़े से देगा फिर, लेकिन बदले में कुछ मांगेगा. तो एक किस्म से सौदेबाजी तो होने वाली है पाकिस्तान और US के बीच में. पाकिस्तान के बाइडेन प्रेम की ये तस्वीर 12 साल पुरानी है. तब बाइडेन ओबामा सरकार में उपराष्ट्रपति थे. साल 2008 में पाकिस्तान के राष्ट्रपति रहे जरदारी ने बाइडेन को पाकिस्तान के दूसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान हिलाले पाकिस्तान से नवाजा था. इस सम्मान के पीछे हर साल मिलने वाली $1.5 billion की वो खैरात थी जिसके पक्षधर जो बाइडेन और सेनेटर रिचर्ड लूगर थे.
President of the Islamic Republic of Pakistan has been pleased to confer on the U.S. Vice President-elect Senator Joseph Biden the High Award of Hilal-e-Pakistan. बाइडेन के पाकिस्तान प्रेम की ये तस्वीरें तब की हैं जब मोस्ट वांटेड आतंकी ओसामा बिन लादेन को पकड़ने के लिए वो पाकिस्तान की हर मोर्चे पर मदद कर रहे थे। लेकिन साल 2011 में जब अमेरिकी सैनिकों ने पाकिस्तान के जलालाबाद के एबटाबाद में घुसकर ओसामा का खात्मा किया तो पाकिस्तान का आतंक चरित्र अमेरिका को समझ में आ गया। आतंकी ओसामा की मौत के बाद पाकिस्तान को लेकर अमेरिकी नीति में बड़ा परिवर्तन आया। पाकिस्तान के बुरे दिन शुरू हो गए। ओबामा के बाद जब ट्रंप सत्ता में आए तो पाकिस्तान के खिलाफ अमेरिकी सख्ती और बढ़ गई। ट्रंप आए या जो बाइडेन आए, भाई असल प्रॉब्लम ये है कि आपकी जो बदमाशिया है, जो सो कॉल्ड शराफिया है, पॉलिटिकल एलीट है, उसका एजेंडा क्या है आपके बारे में? They are not even secondary. पाकिस्तान को लगता है कि बाइडेन के सत्ता में आने के बाद उसके अच्छे दिन फिर से लौट सकते हैं, क्योंकि ट्रंप जहां डिप्लोमेसी से ज्यादा एक्शन में यकीन रखते हैं, वहीं बाइडेन पुराने डिप्लोमेट हैं और दांव पेच में माहिर हैं। बाइडेन के आने से दो तीन फायदे भी हैं। एक तो ये है कि जो ईरान की न्यूक्लियर डील है जिससे प्रेसिडेंट ट्रंप ने विथड्रॉ कर लिया था, वो वापस उस डील में आ जाएंगे, तो शायद हमारे इलाके में जो हम पे प्रेशर्स थे, ईरान पाकिस्तान जो गैस पाइपलाइन थी वो शायद ख़त्म हो जाए, सैंक्शंस उठ जाएं ईरान से, तो एक माहौल हमारे रीजन में एक बेहतर हो जाए। बाइडेन की जीत से पाकिस्तान के मन में लड्डू जरूर फूट रहे हैं, लेकिन हकीकत ये भी है कि भारत और अमेरिका के बीच रिश्ते पिछले कुछ सालों में पूरी तरह से बदल गए हैं। अब अमेरिका का सबसे बड़ा दुश्मन रूस नहीं बल्कि चीन है, और चीन को रोकने के लिए अमेरिका को भारत की सख्त जरूरत है। पाकिस्तान जैसे मक्कार मुल्क की कीमत पर राजनीति के माहिर खिलाड़ी बाइडेन भारत जैसे भरोसेमंद साथी को खोने का जोखिम नहीं उठा सकते हैं। अमेरिकी चुनाव में चीन इस बार बड़ा फैक्टर रहा। पहले चीन के साथ ट्रंप सरकार का ट्रेड वॉर, फिर चीन से निकले कोरोना ने सबसे ज्यादा असर अमेरिका पर डाला। लेकिन सवाल उठ रहा है कि ट्रंप सरकार में जिस तरह से चीन के खिलाफ शीत युद्ध का दौर था, क्या वही दौर बाइडेन सरकार में भी रहेगा या फिर चीन को लेकर अमेरिकी नीति में बड़ा परिवर्तन आएगा? जो बाइडेन और शी जिनपिंग में एक गजब का कनेक्शन है। 14 फरवरी 2012 की ये तस्वीरें उसी कनेक्शन की गवाह हैं। उस वक्त जो बाइडेन जहां अमेरिका के उपराष्ट्रपति थे, वहीं जिनपिंग चीन के उपराष्ट्रपति। The purpose of my visit: enhance China-US strategic trust, broaden practical cooperation, deepen people-to-people friendship, and further advance the cooperative partnership between our two countries. The United States and China have much to do together, quite frankly, because our relationship was literally going to help shape the 21st century. And may it benefit not only... उस दौर में चीन और अमेरिका के रिश्ते काफी अच्छे थे, लेकिन पिछले चार सालों में जिस तरह से चीन ने अमेरिका के खिलाफ ट्रेड वॉर छेड़ा है, उसने दोनों देशों के रिश्तों को पटरी से उतार दिया है। खराब होते संबंधों में कोरोना ने आग में घी का काम किया है। I would like to begin by announcing some important developments in our war against the Chinese virus. We'll be invoking the Defense Production Act just in case we need it. Why do you keep calling this the Chinese virus? Why do you keep using this? Because it comes from China. A lot of people say it's racist. It's not racist at all, no, not at all. It comes from China. अमेरिकी चुनाव में इस बार चीन और चीनी वायरस मुख्य मुद्दा रहा। माना जा रहा है कि ट्रंप ने चीन के साथ जिस नीति की शुरुआत की है, बाइडेन उसे और व्यापक कर सकते हैं। साल 2000 में अमेरिकी राष्ट्रपति बिल क्लिंटन के भारत आने के बाद से भारत अमेरिका संबंधों को नई दिशा मिली है। इस बीच रूस की जगह चीन अमेरिका के नए दुश्मन के रूप में उभरा है। चीन को हिंद प्रशांत क्षेत्र में
काबू करने के लिए अमेरिका ने भारत को रणनीतिक साझेदार बनाया है। हाल ही में हुई 2+2 वार्ता के दौरान हुआ बेसिक एक्सचेंज एंड कोऑपरेशन एग्रीमेंट यानी बीका समझौता इस बात का सबूत है कि आने वाले समय में चीन के खिलाफ भारत अमेरिका गठजोड़ और मजबूत होगा। The challenge of defeating the pandemic that came from Wuhan also fed into our robust discussions about the Chinese Communist Party. अमेरिका को वर्ल्ड लीडर बने रहना है तो उसे चीन के वन बेल्ट वन रोड के साथ साथ ताइवान और दक्षिणी चीन सागर में चीन के वर्चस्व को चुनौती देनी होगी। चीन के साथ बाइडेन के पुराने संबंध चाहे जितने अच्छे रहे हों, लेकिन अमेरिकी जनता के मूड के अनुसार बाइडेन को चीन के खिलाफ सख्त कदम उठाने ही होंगे। चीन को लेकर ट्रंप ने अमेरिका को उस हद तक पहुंचा दिया है जहां से वापस लौटना बाइडेन के लिए बेहद मुश्किल होगा। अमेरिका की बाजी जीतने वाले बाइडेन क्या दुनिया का कूटनीतिक समीकरण बदल देंगे? क्या बाइडेन की जीत से अमेरिका की अंदरूनी जो व्यवस्था है उसमें बदलाव के साथ साथ विश्व व्यवस्था में भी एक परिवर्तन होगा? कूटनीति के माहिर बाइडेन क्या ट्रंप के मुकाबले ज्यादा संयमित संतुलित निर्णय लेंगे? पूरी दुनिया इन सवालों का जवाब जानना चाहती है। माय ग्रेट ऑनर टू इंट्रोड्यूस द प्रेसिडेंट इलेक्ट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो बाइडेन। अमेरिकी चुनाव के दौरान ही जो बाइडेन ने यह साफ कर दिया था कि अगर वो अमेरिका के राष्ट्रपति बनेंगे तो उनका अगला कदम क्या होगा। चीन की विश्व शक्ति बनने की महत्वाकांक्षा पर लगाम लगाने के साथ ही अमेरिकी वर्चस्व को बनाए रखना बाइडेन की सबसे बड़ी चुनौती है। बाइडेन के चुनावी भाषणों को ही अगर उनका कूटनीतिक प्लान मान ले तो आने वाले समय में दुनिया के कुछ बड़े बदलाव देखे जा सकते हैं। अमेरिका की कमान संभालने के बाद बाइडेन यूरोपीय देशों से संबंध सुधारने की पहल करेंगे। नाटो देशों को एक बार फिर से संगठित करने का प्रयास करेंगे। रूस के प्रति बाइडेन की सख्ती ट्रंप से ज्यादा बढ़ सकती है। पश्चिमी एशियाई देशों के साथ रणनीति को और मजबूत करेंगे। ईरान के साथ परमाणु करार को फिर से बहाल कर सकते हैं। H-1B वीजा प्रतिबंधों में ढील के साथ मौजूदा वीजा की संख्या बढ़ा सकते हैं। बाइडेन ग्रीन कार्ड के लिए देशों का कोटा भी खत्म कर सकते हैं। बाइडेन पेरिस जलवायु परिवर्तन समझौते में अमेरिका को फिर से शामिल करेंगे। विश्व स्वास्थ्य संगठन में बाइडेन अमेरिका को दोबारा शामिल कराएंगे। दुनिया के दूसरे देशों के साथ मिलकर कोरोना से लड़ने की रणनीति बनाएंगे। ट्रंप ने जिन मुस्लिम देशों के शरणार्थियों पर प्रतिबंध लगाया है उसे बहाल करेंगे। सुपर पावर अमेरिका के नए सेनापति जो बाइडेन पर यह थी हमारी खास पेशकश। देश दुनिया की बाकी खबरों के लिए देखते रहिए आज तक।